Hello everyone. In this video we are going to discuss about 6th class Honeysuckle's second chapter, How the Dog Found Himself a New Master. Before you read, you may know that the dog and the wolf are closely related. आप जानते होंगे कि डॉग एंड वॉल्फ, भेड़िया और डॉग आपस में काफ़ी नज़दीकी रिलेटेड हैं. जैसे कैट और टाइगर को हम मानते हैं कि वो दोनों आपस में रिलेटेड हैं, वैसे ही डॉग एंड वॉल्फ भी आपस में काफ़ी क्लोजली रिलेटेड हैं. आपने देखा होगा कि उनकी शेप भी आपस में मिलती होती है, काफ़ी उनकी बॉडी स्ट्रक्चर मिलता जुलता होता है. You may also know something about how over the centuries human beings have domesticated and tamed wild animals. आपको शायद ये भी पता होगा कि कैसे सैकड़ों साल पहले ह्यूमन बीइंग्स ने, इंसानों ने वाइल्ड एनिमल्स को डोमेस्टिकेटेड और टेम्ड किया. वाइल्ड एनिमल्स, जंगली जानवरों को घरेलू बनाया, पालतू बनाया. किस तरह से सैकड़ों साल पहले इंसानों ने जंगली जानवरों को डोमेस्टिकेटेड और टेम्ड किया. Here is a story about how the dog became a tame animal. तो ये जो हम स्टोरी पढ़ने जा रहे हैं ये है कि डॉग कैसे एक टेम एनिमल बना. Whenever we talk about any pet animal, tamed animal or domestic animal, the first name that comes in our mind is the dog. पर डॉग्स हमेशा से टेम्ड नहीं थे, इनको भी टेम्ड बनाया गया या इन्होंने खुद अपने मास्टर को चुना. तो इसी बारे में ये चैप्टर है कि किस तरह से डॉग ने ह्यूमन बीइंग को ही अपना मास्टर चुना, किसी और एनिमल को क्यों नहीं चुना उसने. और चलिए स्टार्ट करते हैं पढ़ना. डॉग्स वर वंस देयर ओन मास्टर्स एंड लिव्ड द वे वॉल्व्स डू. कोई समय था जब डॉग्स अपने मालिक स्वयं हुआ करते थे, खुद ही. ओन मास्टर्स मीन्स अपने मालिक खुद ही हुआ करते थे. एंड लिव्ड द वे वॉल्व्स डू, और उसी तरह से जीवन यापन करते थे जिस तरह से भेड़िया जंगलों में रहता है. इन फ्रीडम, कैसे रहता है भेड़िया? इन फ्रीडम, स्वतंत्रता के साथ, मतलब उसका मालिक कोई नहीं होता. Until a dog was born who was ill pleased with this way of life. कब तक डॉग फ्रीडम के साथ भेड़िया की तरह रहता रहा? जब तक कि एक कुत्ता जो कि पैदा हुआ था, जो कि इस वे ऑफ लाइफ से, इस तरह तरीके से जीने से नाखुश था. ill pleased means नाखुश. He was sick and tired of wandering about by himself looking for food. वो तंग आ चुका था, थक चुका था. Sick, he was sick. वैसे sick means होता है बीमार होना, पर यहाँ पर तंग आ जाना. तंग आ चुका था, थक चुका था, इधर उधर घूमकर. wandering, इधर उधर घूमकर, और खुद ही अपना भोजन ढूंढकर. looking for, ढूंढना. and being frightened of those who were stronger than he. और वो डर डर कर भी तंग आ चुका था. किससे? जो कि उससे ज़्यादा ताकतवर थे. फ्राइटेंड, डर, डरना, ठीक है. दैन ही, जो भी उससे ज़्यादा ताकतवर थे, उनसे डर कर वो तंग आ चुका था. तो कौन कौन सी चीज़ों से कुत्ता, वो नया जो पैदा हुआ था, वो किस चीज़ों से तंग आ चुका था? इधर उधर घूमकर, अपना भोजन खुद ढूंढकर, और दूसरे जो उससे ज़्यादा ताकतवर थे उनसे डर कर. He thought it over and decided that the best thing for him to do was to become the servant of one who was stronger than anyone on earth. उसने इस विषय के ऊपर सोचा और फैसला किया कि सबसे बढ़िया चीज़ यही होगी उसके लिए कि वो किसी ऐसे जीव का सर्वेंट बन जाए जो कि उससे, जो कि दुनिया में, अर्थ पर सबसे ज़्यादा स्ट्रोंगर हो. दुनिया में सबसे, किसी भी चीज़ से, किसी भी जीव से वो स्ट्रोंगर हो. तो वो अपने मुश्किल का, अपनी प्रॉब्लम का उसने सॉल्यूशन ये सोचा
कि ना तो उसे घूम घूम कर भोजन ढूंढना पड़ेगा और ना ही उसे डर डर कर जिंदगी जीनी पड़ेगी। तो इसलिए उसने ये सॉल्यूशन सोचा कि वो जो दुनिया में सबसे स्ट्रॉन्गर है उसका सर्वेंट बन जाएगा, उसको सर्विस देने लगेगा, तो उसे भोजन की समस्या भी नहीं रहेगी और उसे किसी से डरने की ज़रूरत भी नहीं रहेगी। एंड ही सेट आउट टू फाइंड सच अ मास्टर, और ऐसे मालिक को ढूंढने के लिए वो निकल पड़ा। He walked and he met a kinsman of his. वो चलता गया and he met, वो किससे मिला? एक kinsman. Kinsman means एक रिश्तेदार से मिला। A big wolf, कौन था उसका रिश्तेदार? एक बड़ा भेड़िया। Who was as strong as he was fierce. वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मीन्स ताकतवर था और फायर्स था मतलब रोबीला था। वेयर आर यू गोइंग डॉग? द वॉल्फ आस्क्ड, भेड़िया ने पूछा, डॉग तुम कहाँ जा रहे हो? आई एम लुकिंग फॉर समवन टू टेक अप सर्विस विद, मैं किसी ऐसे पर्सन, ऐसे जीव को ढूंढ रहा हूँ, किसी को ढूंढ रहा हूँ जो कि जिसके साथ मैं सर्विस कर सकूं, जिसको मैं अपनी सेवाएं प्रदान कर सकूं। वुड यू लाइक टू बी माई मास्टर वॉल्फ? क्या भेड़िए तुम मेरे मालिक बनना पसंद करोगे? द वॉल्फ एग्रीड एंड द टू ऑफ देम वेंट ऑन टुगेदर। जो भेड़िया था वो मान गया और वो दोनों इकट्ठा चल पड़े। दे वॉक्ड एंड all of a sudden the wolf lifted his nose, sniffed, darted quickly off the path and into the bushes and crept deeper into the forest. They means dog and the wolf, as dog had become the servant of wolf and wolf was his master now. Dog and the wolf चलते गए और अचानक, all of a sudden means अचानक से, द वॉल्फ लिफ्टेड हिज नोज, भेड़िए ने अपनी नाक ऊपर उठाई, जैसे कि एनिमल्स अपना मुंह ऊपर उठाते हैं। और स्निफ्ड मीन्स सूंघना, उसने सूंघा, क्योंकि इनमें सेंस होती है सूंघ कर वो किसी भी खतरे का एहसास कर सकते हैं। डार्टेड क्विकली, और छलांग लगा दी तुरंत से, क्विकली मीन्स तुरंत से, डार्टेड छलांग लगा दी। ऑफ द पाथ, रास्ते से परे। एंड इनटू द बुशेस, झाड़ियों में, कहाँ छलांग लगा दी? झाड़ियों में। एंड क्रेप्ट मीन्स रेंगते हुए, डीपर इनटू द फॉरेस्ट, जंगल के डीपर, गहराई में वो रेंगता हुआ जाने लगा। रेंगता मतलब बिना पैरों की आवाज़ किए कि किसी को पता ना चले। तो क्या हुआ, वो जा रहे थे, अचानक से वॉल्फ ने अपना मुंह ऊपर उठाया, नाक ऊपर उठाई, सूंघा कुछ, और उस सूंघने से ही कुछ उसे खतरे का एहसास हुआ और उसने जंप कर दिया तुरंत से रास्ते से परे, और झाड़ियों में वो जंप करके चला गया और रेंगते हुए जंगल के डीपर जाने लगा। द डॉग वॉज सरप्राइज्ड, डॉग हैरान हो गया कि ये क्या, इसे तो मैंने ताकतवर समझकर अपना मालिक बनाया था, पर ये तो खुद ही डरा सा लग रहा है। वो हैरान हो गया। द वॉल्फ सेड, देयर्स अ बियर आउट देयर, भेड़िए ने क्या कहा? वहाँ एक भालू है। एंड ही माइट ईट अप बोथ ऑफ अस, और वो हम दोनों को खा सकता है। Seeing that the bear was stronger than the wolf, the dog decided to take up service with him. अब डॉग ने क्या देखा कि बियर तो वॉल्फ से ज़्यादा ताकतवर है, स्ट्रॉन्गर, ज़्यादा ताकतवर है बियर वॉल्फ से। तो डॉग ने डिसाइड किया, फैसला किया, डिसाइडेड मीन्स फैसला किया, टू टेक अप सर्विस विद हिम, कि मैं अब भालू की सेवा करूंगा। एंड ही लेफ्ट द वॉल्फ एंड आस्क्ड द बियर टू बी हिज मास्टर, और उसने भेड़िए को
छोड़ दिया और भालू से पूछा कि क्या वो मेरा मालिक बनेगा। दे वॉक्ड ऑन। अब क्योंकि भालू ने उसकी सर्विस स्वीकार कर ली, उसका मालिक बनना एक्सेप्ट कर लिया, तो वो इकट्ठे चल पड़े। दे वॉक्ड ऑन एंड सून सॉ अ हर्ड ऑफ काउज। और उन्होंने चलते चलते जल्दी ही उन्हें हर्ड ऑफ काउज मिला, देखा उन्होंने। हर्ड ऑफ काउज मीन्स काउज का ग्रुप, ग्रुप को हर्ड कहेंगे यहाँ पे। बट जस्ट एज दिस वर अबाउट टू कम अप टू इट दे वर स्टॉप्ड बाय अ टेरिबल नॉइज। परंतु जैसे ही वो उस हर्ड पर, उस काउज के ग्रुप पर हमला करने वाले थे, कम अप मीन्स अटैक करने वाले थे, दे वर स्टॉप्ड, वो रुक गए, बाय अ टेरिबल नॉइज। टेरिबल मीन्स भयानक, कोई डरावनी आवाज से वो सुनकर रुक गए। द काउज वर रनिंग इन अ पैनिक इन ऑल डायरेक्शंस। अब जो डरावनी आवाज थी भालू और डॉग ने सुनी, और वही आवाज हर्ड ऑफ काउज ने भी सुनी। तो क्या हुआ? द काउज वर रनिंग इन अ पैनिक, घबराहट में। पैनिक मीन्स घबराहट में गायें इधर उधर दौड़ने लगी। इन ऑल डायरेक्शंस, सभी दिशाओं में काउज दौड़ने लगी। द बियर लुक्ड आउट फ्रॉम बिहाइंड अ ट्री एंड देन ही टू रैन हास्टली डीपर इनटू द फॉरेस्ट। बियर एक पेड़ के पीछे से देख रहा था ये सब दृश्य कि काउज पैनिक में भाग रही हैं इधर उधर, और वो भी तुरंत, हास्टली मीन्स तेजी से, तुरंत से वो भी जंगल के डीपर गहराई में भागने लगा, वो भी भाग गया। नाउ वाई डिड आई हैव टू कम हेयर सेड ही टू दी डॉग। अब बियर ने डॉग से कहा, अब मैं यहाँ आया ही क्यों था। इट इज द लायन हु रूल्स द फॉरेस्ट। इट इज द लायन हु रूल्स द फॉरेस्ट मीन्स शेर ही है जो कि जंगल पर राज करता है। दैट मीन्स जो आवाज आई थी वो किसकी थी? लायन की। वो टेरिबल नॉइस जिसको देखकर, जिसको सुनकर काउज का जो हर्ड था वो भागने लगा, और ये भी छुप गए जो कि अटैक करने वाले थे, और फिर बाद में भाग गए फॉरेस्ट के डीपर। तो अब बियर एडमिट कर रहा था, मान रहा था कि शेर ही है जो कि जंगल पर राज करता है। He is the strongest beast on earth. पूरी धरती पर वो सबसे ज्यादा ताकतवर है। तो भालू डॉग को बता रहा है कि लायन ही फॉरेस्ट में सबसे ज्यादा ताकतवर है, पूरे अर्थ पर सबसे ज्यादा ताकतवर है। Well, then I will say goodbye to you, bear. तो डॉग बियर को कहता है कि ठीक है, फिर मैं तुम्हें अलविदा कहूँगा। I want a master who is stronger than anyone on earth. मुझे तो ऐसा मालिक चाहिए जो कि इस धरती पर सबसे ज़्यादा ताकतवर हो। तो शुरू में ही डॉग ने यही डिसाइड किया था कि मैं उसको सर्विस दूंगा, उसे अपना मालिक बनाऊंगा जो पूरी धरती पर सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो। And off the dog went to ask the lion to be his master. और डॉग बियर को छोड़कर चला आया और लायन के पास गया और उससे पूछा कि वो मेरा मालिक बन जाए। द लायन एग्रीड टू इट। लायन सहमत हो गया, मान गया उसका मालिक बनने के लिए। एंड द डॉग स्टेड विद हिम एंड सर्व्ड हिम फॉर अ लॉन्ग। और डॉग उसके साथ रहने लगा, लायन के साथ रहने लगा और उसकी सेवा करने लगा। फॉर अ लॉन्ग लॉन्ग टाइम, बहुत समय तक वो उसकी सेवा करता रहा। इट वॉज अ गुड लाइफ, ये बहुत ही अच्छी जिंदगी थी। एंड ही हैड नथिंग टू कंप्लेन ऑफ, और उसे किसी भी चीज़ से शिकायत नहीं थी। कंप्लेन मीन्स शिकायत नहीं थी। नो वन डेयर्ड टच द डॉग और ऑफेंड हिम इन एनी वे।
किसी में भी हिम्मत नहीं थी, डेयर मीन्स हिम्मत नहीं थी, टच द डॉग कि उस डॉग को छू भी सके, और ऑफेंड हिम इन एनी वे या उसको ऑफेंड कर सके, मीन्स उसे ठेस पहुंचा सके, कष्ट दे सके, मतलब किसी में भी ये हिम्मत नहीं थी कि उसे छू भी सके। बट वन डे द टू ऑफ देम वर walking side by side along a path when all of a sudden the lion gave a great roar। पर एक दिन क्या हुआ, वो दोनों सड़क के साथ साथ चलते जा रहे थे जब अचानक शेर ने एक दहाड़, बहुत ही ऊंची दहाड़ उसने लगाई। रोर मीन्स दहाड़, ग्रेट रोर, बहुत ही ऊंची दहाड़ उसने लगाई। ऑल ऑफ अ सडन, अचानक से। देन ही बिगेन टू बैक अवे वेरी क्वाइटली, तो वो वापिस मुड़ने लगा धीरे धीरे से, क्वाइटली चुपचाप से वो वापिस मुड़ने लगा। द डॉग वॉज सरप्राइज्ड, अब डॉग फिर से हैरान हो गया था कि जो स्ट्रोंगेस्ट बीस्ट जिसे मैं समझ रहा था वो भी किसी चीज से घबराकर वापिस मुड़ गया है। तो ऐसा क्या है? I smell a man coming this way, the lion said। लायन ने क्या कहा डॉग से कि मुझे एक इंसान की स्मेल आई है जो कि इसी तरफ आ रहा है। We would better run for it or we will be in trouble। हम यहाँ से दूर भाग जाएं, नहीं तो हम पर मुसीबत आ जाएगी। ट्रबल मीन्स कोई मुसीबत, कोई प्रॉब्लम आ जाएगी। ओह वेल देन आई विल से गुड बाय टू यू, डॉग सेड। डॉग ने कहा ऐसी बात है तो फिर मैं तुम्हें अलविदा कहूँगा। तो डॉग को समझ आ गया कि मैन ही है जो कि सबसे स्ट्रोंगेस्ट है इस अर्थ पर, तो जो लायन है वो भी उससे डरता है। तो उसने कहा ओ वेल, ठीक है तो मैं तुम्हें अलविदा कहूँगा। आई वॉन्ट अ मास्टर हु इज स्ट्रोंगर देन एनीवन ऑन अर्थ। मुझे तो ऐसा मालिक चाहिए जो कि धरती पर सबसे ज़्यादा ताकतवर हो। सो इस तरह से डॉग चोज मैन टू बी हिज मास्टर। उस टाइम से लेकर अब तक जो डॉग है वो मैन का पेट एनिमल रहा है और डॉग भी मैन को बहुत लाइक करता है। तो दिस वाज ऑल अबाउट द स्टोरी हाउ द डॉग फाउंड हिमसेल्फ अ न्यू मास्टर। ओके, कीप प्रैक्टिसिंग। बाय बाय।